आज रात्रि रे हमको अराउंड 12:45 रु 12:50 भितर हॉस्पिटल रु डॉक्टर इंटीमेशन आसिला कि गोटे लोकर पादरे गोली फसिके से ट्रीटमेंट पाई आसीचे। एटा जेते बेले हमर खबर मिलिला संगे संगे हमर मंगलाबाग पुलिस टीम सिटी जाइके प्रिलिमिनरी इंक्वायरी कला हमर आउटपोस्ट तरफ रु सेठी जना पड़िला कि जो लोकंकर पादरे गोली बाजी से होउछंती हमर खपुरिया एरिया चौड़ियागंज पीएस अंडर सांगरे गोटे तांकर सांग भी थिले जो कि अपर्णा विहार हमर आनंद विहार एरिया अपर्णा नगर आनंद विहार एरिया फर्दर आमे जते बेले तांकर इन्वेस्टिगेशन आरंभ करलो। इनिशियली से गोटे हमको कॉन्कॉक्टेड एक बनैला बेला स्टोरी कहउतिले कि हमें जते बेले आसितिलो सेतके बेले हमर ओएमपी पाखर फ्लाईओवर तळे दुई ग्रुप एमती ठिया थिले तांक भीतर झगड़ा लागुतिला से गोटे राउंड फायर करिचंती सेटा तांको बाजीची बोली एमती हमर टीम को कही थिले। बट तांकर स्टेटमेंट जते बेले हमें डिटेल रे रिकॉर्ड कलो तो ता भीतर किछि डिस्क्रिपेंसीज हमको नोटिस रे आसिला। सेति बेले पर्यंत हमर आईआईसी मंगलाबाग एंड आईआईसी चौड़ियागंज भी से जगह रे पहुंची जाइतिले। तांकर स्टेटमेंट रे कहवा अनुसार है कि एटा घटना 10टा 10:30 रे हेची आ से माना घरे जाइके या ऊपर डेलिब्रेट करिछंती आ तापरे हॉस्पिटल रे आसीचंती। प्लस तांका कहवा अनुसार से तांका जनक संगे हाथापाई करिछंती एमती तांकर स्टोरी थिला। ता भीतर हमको किछि माने कनेक्शंस लागो नथिला। संगे संगे हमर टीम तांकर जो एसोसिएट बाबुनी अलियास भगवान राउत थिले जो हमर अपर्णा नगर एरिया रविवार तांको नहीं के स्पॉट रे जते बेले गले जो अलिस्ट स्पॉट थिला सेठी किछि भी ये प्रकार ना किछि ब्लड रिलेटेड ना किछि खाली खोका एमती हमें पाइनु। तापरे तांको टिके सस्टेन इंट्रोगेशन परे हमर एटा पूरा स्टोरी रिवील हेछि। ये बाबुनी अलियास भगवान राउत होचंती हमर अपर्णा नगर मधुपटना एरिया पाखर जो लागी के अच्छी से एरिया तांकर सेठी गोटे माछ दुकान करिचंती से ये वेपन रखी तिले तांका पाखरे। तांकर जो विक्टिम अच्छंती इंजर्ड संजय कुमार तरई तांकर सांग अच्छंती ये बाबुनी आसिके संजय को राती रो फेरिला परे कामरो नहीं जाइतिले सेठी तांकर से माछ पाई जो केबिन बना है ता भीतर मन बसितिले अराउंड 10 रु 10:30 PM पाखा पाखे जते बेले से संजय को वेपन दिखाई चंती आ दिखाउतिले के एटा केमती कॉक होए केमती आ भीतर गोली पूरा जाए सेतकी बेले से ट्रिगर दबाई दैछंती जोटा गोली की संजय को बाजी छी। तो एटा हमें जते बेले तांकर ये डिस्क्लोजर परे से जोटी वेपन लुचाई थिले सेटा हमर जाई के रिकवर का टीम करिछि ता सहित जो फायर ढैतिबा खुला खोका भी हमें सीज करिछो। एटा वेपन र तांकर फर्दर इन्वेस्टिगेशन रे हमको किछि लीड मिलिछि जा ठारू से आनी छंती तांको भी हमर टीम आनी छंती तो सेटा लाइन रे भी हमर तदंत रहिबो। तो ये प्रकार से मन एक स्टोरी बनाई के जोटा घटना ही थिला ताको चापिबा पई अलगा तरफ रु ये कराउतिले सेठी पाई बोधे से पुलिस को भी रिपोर्ट करी नांती हॉस्पिटल तरफ रु हमको इंटीमेशन आसिला परे हमें संगे संगे या भीतरे तुरंत हमारे स्पेशल स्क्वाड चौड़ियागंज आईआईसी और मंगलाबाग आईआईसी एसीपी जोन 5 यांकर टीम या भीतरे लागी के ताको केस को डिटेक्ट करी छंती। फर्दर हमारे एबे इन्वेस्टिगेशन चाली छे। ये जो बाबुनी अलियास भगवान राउत अच्छंती तांकर आगुरी भी क्रिमिनल पास्ट अच्छी किछि मधुपटना थाना केसेस अच्छंती हमें तार भी डिटेल्स बाहर करिबो अलगा किछि क्राइम रे भी तांकर इन्वॉल्वमेंट थाई पारे कि सेटा भी हमारा फर्दर जो हमारा टेक्निकल टीम और स्क्वाड टीम लगी छंती सेटारो भी किछि बाहर ले निश्चित से अंगरे में हमें तांका अगेंस्ट कार्रवाई करा एबे जाए हमें थर्ड पर्सन जो तांके अलीज करू छंती कि जहा टारो वेपन आना है कि तांको भी हमें आनी छ बट जेहेतु तांकर पूरा इन्वेस्टिगेशन हमारे चाली छि सरी नाही तो से अनुसार तांकर कहवा ऊपर तो हमें पूर्णतः विश्वास रखी परिबा नहीं बट तांक कहवा अनुसार से 7 रु 8 दिन पूर्व गोटे लोक ठारू नहीं थिले एमती तांकर कहबार अछि बट सेटा किछि पैसा रे ही सेटा कहउचंती तांकर से ही एंगल हमें देखुछु कि किछि कम्युनिकेशन भीतर से जना पड़ुछि कि से लाइन रे भी हमारा
टेक्निकल टीम लगी गोटे सेठी जो थिला स्पॉट रू से खोका जो इवन जो इंजर्ड अच्छंती तांका कहवा अनुसार भी गोटे एमुनेशन ता भीतर पूरे के हमको दिखाउथिल तो सेटा बे मिली जते बे जना पडुची कंप्लेनेंट रे भी कहवा अनुसार तो तांकर एटा सेठी बसी के ये सांग ही के खट्टी करंती कंप्लेनेंट और विक्टिम तो तांका कहवा ना रे से कि जाई के तांको दिखाउथिले सेतकी बेले तो से नहीं के हेची इवन जो गोली भी बाजी ची जो एंगल अच्छी टिके अलगा टाइप रही अच्छी तो निश्चित हमें भी सेटा दिगरे तदन करिबो प्रिलिमिनरीली एबे जाए तो किछि माने दुई जनक भीतर किछि मोटिव थिला बेला लागु नै मैं भाबु छु कि एटा तांकर किछि क्रिमिनल एक्टिविटीज रे इन्वॉल्वमेंट आगरु रे भी क्रिमिनल पास्ट अच्छी सेटा भी हमें वेरीफाई करू छु तो सेटा ही तांकर किछि क्राइम रा अलगा भी संपृक्ति अच्छी के हमें सेटा भी वेरिफिकेशन एबे डेटा अच्छंदी जोटा सप्लायर एंड ये बाकी इवन हमें अलगा लोकंकर भी जो घटना जो अच्छी जो अलगा टाइप रे जेहेतु रिपोर्ट होतिला हमको भी मिसलीड करला बेला से मन करैतिले जोटा कि गोटे माने स्टोरी बनाई के चाहूतिले कि याको चापैबा पे तो एटा जेहेतु एबे जाय जो तदंतरे भारी छि से अनुसार तो तांकर जो जो जिन्नस कही चंती सेटा को हमें प्रॉपर इन्वेस्टिगेट कला परे ही यार हमें याको अलगा नजरिया रे देखु छु जेहेतु कटक गोटे माने आगरू भी इटी लोकंका जीवा आसीबा बहुत अधिक मात्रा रे हुए तो हमारा इंटेलिजेंस नेटवर्क प्लस हमारा टीम जो अच्छी पूरा या ऊपर नजर रखी के हमारा गोटे स्पेशल ड्राइव हिसाब रे एबे याको नीचु जे प्रकार एटा खूबी ट्राइब रे इंटेलिजेंस आसेला हमारा टीम लगी के ताको पूरा अनर्थ करिवार हमारा उद्यम अछि जते भी ये प्रकार किछि आर्म्स रा यार खबर आसी छे हमें ताको बहुत गुरुत्व रे निउचु जोठी भी एटार यूज हेले भी सेटार भी हमें संगे संगे जाय के केसेस डिटेक्ट भी करू छु प्रिवेंटिव रे भी हमारे चाली छी सर सेकंड पर्सन नेम मु कही भी जे तो तांकर डिटेल्स एबे वेरीफाई रे अछि हम पाखरे खाली तांकर डाका नेम आसी छे जस्ट किसी समय आगरो हमें तांको सेटा ही हमारे इन्वेस्टिगेशन रो पार्ट रही वो जे तो हमें पे केस जस्ट 12 घंटा भी 12 घंटा पाखा पाखे ही चलती जेहेतु आगुरु से बहुत सारा मिसलीडिंग डायरेक्शंस देतिले हमको से डायरेक्शंस रे भी तदन करिबा के पड़िला बट हमें पूरा एटा इन्वेस्टिगेशन रे अच्छे हमें सब दिगरे देखे एटा जो हेचे आपनकर अपर्णा नगर जो अच्छी आनंद विहार पाखरे सेठी तांकर माछ केबिन रे हेची हमें इन्वेस्टिगेशन अच्छी अंडर इन्वेस्टिगेशन जेमति मु कहिली कि या भीतरे हमको भी गोटे चैलेंजिंग एमती अच्छी कि से मानकर रिपोर्टिंग रा स्टोरी एंड जोटा रियलिटी बाहरुची ता भीतरे बहुत डिफरेंस अच्छी तो हमें से भी लाइन रे देखिबो कहार कने